हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं आपका अपना साइंटेक वीडियो हिंदी चैनल। मैं हूं संजय, स्वागत करता हूं आप सभी का। दोस्तों, पिछले वीडियो से हम लोग लगातार बात कर रहे हैं गेमिंग पीसी के बारे में। पिछले वीडियो के अंदर हम लोगों ने जाना बिल्कुल सस्ते पीसी अगर हमको बिल्ड करना है तो कितने का पड़ेगा, बट इस वीडियो के अंदर हम लोग जानेंगे उससे थोड़ा सा ऊपर लेवल का। उसके अंदर काफी सारा कॉम्प्रोमाइज करना पड़ रहा था आपको गेमिंग के साथ में, सेटिंग के साथ में, बट इस वीडियो के अंदर जो है आपको ज्यादा कॉम्प्रोमाइज करने की जरूरत नहीं है। आप एक हाई सेटिंग पर जो है GTA 5 गेम्स वगैरह या फिर PUBG गेम्स वगैरह आप जो है प्ले कर सकेंगे बिल्कुल इजीली, बिल्कुल आराम से। तो इसे प्रॉपर तरीके से समझने के लिए आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए और कंप्यूटर हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर एंड टेक्नोलॉजी से रिलेटेड वीडियोस को देखने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइब होते ही बेल आइकन पे क्लिक करना ना भूलें ताकि हमारी हर नई वीडियो की अपलोडिंग इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहे। और अगर ये वीडियो फेसबुक के माध्यम से देख रहे हैं, फेसबुक पेज को लाइक कीजिए जहां पर हम लोग हमेशा अपडेट्स देते रहते हैं। तो चलिए दोस्तों, हम आते हैं मेन पॉइंट्स पर। तो यहां पर जो हम लोग बात करेंगे i3 के बारे में ही। पिछला वीडियो जो था हमारा वो भी i3 पर ही था, बट वो था 3rd जनरेशन पर। और यहां पर हम बात करेंगे बिल्कुल करेंटली बिल्कुल लेटेस्ट CPU, लेटेस्ट प्रोसेसर 8th जनरेशन के बारे में। और आप इसको जो है बिल्कुल सब कुछ वही का वही होगा और आप इसको जो है बिल्कुल अपग्रेड्स कर सकते हैं बहुत दिनों तक, बिल्कुल हाई लेवल तक बिल्कुल जो है आप इसको अपग्रेड्स कर पाएंगे। तो इसीलिए जो है i3 का हमें बिल्कुल लेटेस्ट वर्जन पर हम बात करेंगे और देखेंगे कि ये जो है कितने में रेडी हो रहा है। तो चलिए हम लोग देखते हैं। तो इसके अंदर जो सबसे पहले हम लोग जो बात करेंगे 8th जनरेशन का CPU i3 का 8100 इसके अंदर जो हम लोगों ने लगाया हुआ है, जिसका स्पीड जो है 3.6 गीगाहर्ट्ज है। और इसके अंदर जो मदरबोर्ड लगेगा, इसके अंदर जो सॉकेट लगेगा वो LGA 1151 वाला सॉकेट के अंदर ये जो CPU लगेगा। तो उसी के हिसाब से हमको मदरबोर्ड रखना होगा और इसका प्राइस जो है 10,300 रुपए है। तो अगर आप चाहते हैं कि बिना किसी सेटिंग्स के कॉम्प्रोमाइजेशन के साथ में आप एक गेम जो है बेहतर तरीके से खेलना चाहते हैं तो कम से कम आपको i3 8th जनरेशन का CPU बाय करना होगा। ये भी चूंकि बहुत हाई लेवल का तो नहीं कह सकते, बट जितने भी एक नॉर्मल गेम होते हैं जैसे GTA 5 का लगभग रेंज, सभी रेंज की जो गेमिंग है इस पर जो है आराम से प्ले कर पाएंगे। तो इस CPU के साथ में मदरबोर्ड कौन सा लगेगा उस पर हम बात कर लेते हैं। तो अगला जो मदरबोर्ड है वो ये है गीगाबाइट का एक बेस्ट ब्रांड के साथ हम लोग ले रहे हैं इसके अंदर, यानी गीगाबाइट जो आप लोग जानते भी होंगे, आप लोग काफी पसंद भी करते हैं। तो गीगाबाइट का H310M जो है मदरबोर्ड हम लोग इसके अंदर लिए हुए हैं, जिसके अंदर जो है 8118 गेमिंग लैन लगा हुआ है, जिसकी वजह से PUBG गेम इसके अंदर बहुत ही बेस्ट चलेगा, क्योंकि बहुत ही बेस्ट आपको इंटरनेट स्पीड मिलने वाली है, क्योंकि ये जो है गेमिंग में बहुत ही फेमस जो है 8118 जो है लैन कार्ड है। तो आप इसको जो है गेमिंग के लिए यूज कर पाएंगे। इसका प्राइस जो है मात्र 5,275 रुपए है। और इसके अंदर थोड़ा सा और ऊपर का अगर आप लेना चाहते हैं मदरबोर्ड तो गीगाबाइट में ही इसका अगला मॉडल जो है इससे ऊपर थोड़ा सा, वो भी मैंने लिंक में डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है, आप उसे भी बाय कर सकते हैं। बट अगर i3 में बिल्ड कर रहे हैं तो ये ठीक है, i5 में हम उसको यूज करेंगे। तो इस तरीके से आप ये मदरबोर्ड आप लगा पाएंगे। उसके बाद हम बात करते हैं ग्राफिक्स की। इसके अंदर ग्राफिक हमने थोड़ा सा हाई लेवल का लिया हुआ है। इसके अंदर जो ग्राफिक हमने लिया हुआ है DDR5 का 1032GB का हमने लिया हुआ है, जिसका प्राइस जो है 8,000 रुपए है। तो ये बेस्ट ग्राफिक कार्ड हो सकता है, इसके अंदर कोई भी कॉम्प्रोमाइज करने की जरूरत नहीं है। 1080p पर आप कोई भी गेम जो है आराम से प्ले कर पाएंगे। बिल्कुल अल्ट्रा HD में अगर आप जाएंगे, कोई बहुत बड़ी गेम है, कोई बहुत बड़ा स्टेप है, तो वहां पर थोड़ा सा लैगिंग की प्रॉब्लम आ सकती है। बट उसके लिए अगर आप चाहेंगे इसी CPU के साथ में, इसी PC के साथ में आप 1050 लगा लेंगे तो आपको बेहतर परफॉर्मेंस मिलने लग जाएगा। बट इसके i3 के साथ अगर आप बिल्ड कर रहे हैं तो ये ग्राफिक आपके लिए सही है, आप इसी के साथ बाय करें तो ज्यादा बेस्ट होगा अकॉर्डिंग टू मी। उसके बाद हम बात करते हैं रैम। इसके अंदर जो हम ड्यूल चैनल का यूज करेंगे 8GB, 4 GB का 2 स्टिक यूज करेंगे, क्योंकि ये जो मदरबोर्ड है वो ड्यूल चैनल को सपोर्ट करता है। तो हम ड्यूल चैनल का जब रैम यूज करेंगे तो वहां पर आपको स्पीड में बिल्कुल डबल रिस्पांस देने वाला है। तो यहां पर ड्यूल चैनल का रैम जो हम यूज करेंगे वो HyperX का फ्यूरी का हम यूज कर रहे हैं 8GB, जो 2 स्टिक मिलेगी 2133 मेगाहर्ट्ज का, और 2400 मेगाहर्ट्ज तक ये जो मदरबोर्ड है सपोर्ट करेगा। तो अगर आपका बजट बनता है तो आप 2400 मेगाहर्ट्ज वाली जो है रैम यूज कर लें, डिस्क्रिप्शन में वो भी हमने डाला हुआ है, तो वो आपके ऊपर डिपेंड करेगा। बट यहां तक जो है ये एक बेहतर परफॉर्म करेगा क्योंकि ये ड्यूल चैनल है और इसका प्राइस जो है 8,450 रुपए में ये आपको मिल जाएगा। और ये जितने भी प्राइस है और इन सभी का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है, और ये सब जितने भी प्राइस है वो आज के अकॉर्डिंग है और इसका प्राइस हमेशा अप एंड डाउन होता रहता है। तो करंट प्राइस जानने के लिए आप
ऑनलाइन जरूर जाएं, एक बार डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उस लिंक पर क्लिक करेंगे तो करंटली प्राइस जो है इसका पता लगेगा। उसके बाद हम बात करते हैं एसएसडी के अंदर हम लोग लगा करके चलते हैं, ताकि आपको बूटिंग से लेकर के और आपकी गेमिंग स्टार्टिंग तक एक बेहतर परफॉर्मेंस जो है ये पीसी आपको दे पाए। इसीलिए हम 128 WD का 128 GB का एसएसडी हम यूज करेंगे, ग्रीन वाली, जो मात्र 2000 रुपए में पड़ जाएगी। और इसकी वजह से जो है इसके अंदर आप कोई भी गेमिंग सॉफ्टवेयर या फिर जो है आप ऑपरेटिंग सिस्टम और जितने भी आपके जो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर हैं वो सारे के सारे इसके अंदर आ जाएंगे, ताकि आपको एक बेहतर परफॉर्मेंस मिल सके। तो उसके लिए हम इसको लेकर के चलेंगे ताकि जो है एक बेहतर परफॉर्मेंस आपको मिल सके। 2000 रुपए का 128 GB का एसएसडी। उसके बाद हम बात कर रहे हैं हार्ड डिस्क ड्राइव की, तो इसके अंदर 1 TB लगाएंगे ताकि और सब बाकी अपने डाटा हम इसके अंदर रख सकें। 1 TB बहुत होता है, अगर 2 TB आपको लगाना है तो उसके लिए भी हमने लिंक पे डिस्क्रिप्शन में लिंक डाला हुआ है, आप 2 TB भी बाय कर सकते हैं। और इसका 1 TB का जो प्राइस है वो 3400 रुपए है, तो इसके अंदर हम लोग इसी को लगाएंगे। उसके बाद हम बात करते हैं कैबिनेट विथ पावर सप्लाई। चूंकि अलग अलग यूज करेंगे तो काफी कॉस्टली पड़ जाएगा, तो चूंकि बजट का भी हमको ध्यान रखना है, चूंकि i3 के साथ हम लोग इसे बिल्ड कर रहे हैं, तो iBall का ये मॉडल काफी बेस्ट है। एक अच्छा सा कैबिनेट है, बिल्कुल गेमिंग फील देगा आपको, और 2850 रुपए में ये आपको मिल जाएगा, तो आप ये कैबिनेट बाय कर सकते हैं। उसके बाद जो है कीबोर्ड प्लस माउस कॉस्मिक का हमने लिया हुआ है 1050 वाला। अगर इससे ऊपर का चाहिए तो भी हम देखेंगे कि डिस्क्रिप्शन में लिंक मैंने दिया हुआ है, आप इससे ऊपर का भी जो आपको पसंद आए वो आप बाय कर सकते हैं। बस इसके अंदर जो कम से कम 1050 वाला हमने ये लेकर के चल रहे हैं। और उसके बाद जो है मॉनिटर हम ऑनलाइन बात करेंगे, जो आपको सही लगता है आपके साइज के अकॉर्डिंग, आपके बजट के अकॉर्डिंग वो आप बाय करेंगे। तो एक कंप्लीटली सीपीयू विदाउट मॉनिटर, मॉनिटर आपके ऊपर डिपेंड करता हो सकता है मॉनिटर आपके पास ऑलरेडी पहले से हो तो आपको मॉनिटर लेने की जरूरत ना पड़े, इसीलिए मॉनिटर का कॉस्ट हम इसके अंदर नहीं जोड़ रहे हैं। मॉनिटर वो आपके ऊपर डिपेंड करेगा कि आपको कौन सा लेना है। तो यहां पर ये टोटल यानी कि कंप्लीटली सीपीयू कंप्लीट पीसी विदाउट मॉनिटर जो आपको पड़ेगा, ये पड़ जाएगा आपको 41,325 रुपए में। एक बहुत ही बेहतरीन सीपीयू आपको रेडी होकर के मिल रहा है, जिसके साथ आप कोई भी गेम खेल सकते हैं बिना किसी कंप्रोमाइजेशन के। तो ये पीसी आपके लिए हो सकता है। तो चलिए हम ऑनलाइन देखते हैं कि इसके जितने भी स्पेयर्स हैं वो कैसे दिखते हैं, कैसे कैसे क्या हमने इसके अंदर लिया हुआ है। तो यहां पर हम सबसे पहले बात करते हैं जो सीपीयू के अंदर हम लोग लगा रहे हैं इंटेल का 8th जनरेशन i3 8100 3.6 GHz क्वाड कोर प्रोसेसर है, 4 कोर इसके अंदर 4 थ्रेड्स है, और कॉफी लेक है। LG 51 सॉकेट के साथ में ये जो लगेगा DDR4 रैम को सपोर्ट करेगा। सबसे बड़ी बात ये है कि यहां पर इसके अंदर जो हम लोगों ने लिया हुआ है ड्यूल चैनल का रैम वो DDR4 है, जिसकी वजह से आपको हाई लेवल की स्पीड मिलने वाली है। तो इस तरीके से बिल्कुल सब कुछ बिल्कुल लेटेस्ट है, बिल्कुल अपडेट टेक्नोलॉजी के साथ ये जो है पीसी बिल्ड हो रहा है। तो इसीलिए प्राइस अगर देखा जाए अकॉर्डिंग टू गेमिंग पीसी के हिसाब से तो एक बेस्ट प्राइस ये हो सकता है अगर बेस्ट गेमिंग करना है आपको तो। उसके बाद हम बात करते हैं इसके अंदर जो हम लोगों ने लिया हुआ है मदरबोर्ड जो गीगाबाइट का, जिसके बारे में हम लोगों ने अभी बात किया, जो 5275 रुपए का ये वाला आपको मदरबोर्ड मिलेगा, जो बिल्कुल ड्यूल चैनल का है। और इसके अंदर जो है PCI Express एक ही मिल रहा है, अगर और ज्यादा चाहिए आपको तो आप इससे ऊपर वाला मॉडल आपको लेना होगा, जो डिस्क्रिप्शन में लिंक है आप उसे भी बाय कर सकते हैं। अगर बाय करना होगा तो वो करीब करीब 7000 रुपए के आसपास पड़ेगा। तो इस तरीके से आप मदरबोर्ड बाय कर सकते हैं। उसके बाद जो हम लोगों ने बात किया हुआ है DDR4 रैम की 8 GB का रैम ये है, ड्यूल चैनल है, 4 GB का 2 स्टिक आपको मिलेगी और बिल्कुल हीट सिंक के साथ है, तो बिल्कुल बेहतर परफॉर्मेंस करने वाली है, तो बिल्कुल बेहतर परफॉर्मेंस देने वाली है ये रैम। तो आप इसे यूज कर लेंगे। उसके अंदर इसका प्राइस जो है 8421 रुपए आज के रेट में आप ये देख पा रहे हैं। उसके बाद जो है SSD है, जो WD का ग्रीन वाली SSD 120 GB का SSD है, जो बेहतर परफॉर्मेंस के लिए हम लोगों ने इसको इसके अंदर लिया हुआ है, जो दिखने में ऐसी होगी, जो बिल्कुल डेस्कटॉप की तरह आप उसको यूज करेंगे। डेस्कटॉप वाली हार्ड डिस्क की तरह ही आप उसके ऊपर या नीचे लगा करके आपको इसको यूज करना होगा। और बिल्कुल ये भी जो है आपके उसी SATA केबल के साथ जाकर के ये लगेगी। और इसका प्राइस 1987 रुपए है। ये थोड़ा मोड़ा ऊपर नीचे होती रहती है, जो 2000 के आसपास में आपको मिल जाती है। और उसके बाद जो है हार्ड ड्राइव जो हम उसके अंदर लगा रहे हैं 1 TB का WD का ये वाला हार्ड ड्राइव है, ब्लू वाली जो 1 TB का है। अगर 2 TB का आपको लगाना है तो उसका भी लिंक है डिस्क्रिप्शन में, आप 2 TB का बाय कर सकते हैं। बट एक बेस्ट सीपीयू के लिए ये ठीक होता है और काफी सारे डाटा आ जाते हैं, इसकी कोई प्रॉब्लम नहीं, क्योंकि साथ में आपका इसके अंदर ऑपरेटिंग सिस्टम से कोई लेना देना नहीं है, आपके सिर्फ पर्सनल डाटा के लिए है। उसके लिए तो आप 120 GB जो है SSD यूज कर ही रहे हैं। उसके बाद जो है हम बात कर लेते हैं ग्राफिक कार्ड का, जिसके अंदर हम लोगों ने 10
2GB का यूज कर रहे हैं DDR5 के साथ में, तो एक काफी बेहतर परफॉर्मेंस देने वाला है। एक अच्छे सेटिंग्स पर 1080p में आप कोई भी गेम आराम से प्ले कर पाएंगे इसके अंदर, तो बिल्कुल प्रॉब्लम नहीं है। चूंकि 2GB का ये है और आपको 8GB का रैम मिल रहा है, तो ये सारा कुछ मिलकर के आपको एक बेहतर परफॉर्मेंस देंगे, तो इस तरीके से आप जो है यूज कर पाएंगे। उसके बाद जो है हम बात करते हैं कैबिनेट्स की, और ये जो है आईबॉल का ये मॉडल है, जो काफी खूबसूरत मॉडल आप देख भी पा रहे हैं। साइड से बिल्कुल एक पैनल मिला हुआ है, जो गेमिंग मदरबोर्ड अगर आप यूज करते हैं तो सब कुछ आपको कंप्लीटली दिखेगा, एक बेहतर लुक में आपको नजर आने वाला है। और ये जो है गेमिंग कैबिनेट विथ SMPS है, और एक काफी खूबसूरत मॉडल भी है, जो आप 2824 रुपए में अभी फिलहाल प्राइस है, तो आप इसको बाय कर सकते हैं। उसके बाद जो है वो है कीबोर्ड माउस कॉम्बो, जो सबसे पहले हम लोगों ने इस मॉडल को लिया हुआ है उस लिस्ट के अंदर, जो कॉस्मिक बाइट डार्क मैटर के नाम से आता है गेमिंग कीबोर्ड। और ये जो है RGB कलर से बिल्कुल लेस है, और इसके माउस में जो है 5 बटन्स दी हुई हैं, जो गेमिंग के लिए काफी बेस्ट हो सकता है। तो अगर आप नॉर्मल कीबोर्ड माउस यूज करना चाहते हो तो आप कर सकते हैं, बट चूंकि हम लोग गेमिंग पीसी बिल्ड कर रहे हैं, तो उसके साथ में हम लोग गेमिंग कीबोर्ड माउस को भी साथ में लेकर के चल रहे हैं। उसके बाद थोड़ा सा इससे ऊपर आपको लेना है तो आप ये ले सकते हैं। जेब्रोनिक्स का ये मॉडल काफी खूबसूरत होता है, और इसका प्राइस 1299 रुपए में ये मिल जाएगा आपको। और उसके बाद रेड गियर का है, जो काफी फेमस ब्रांड है, आप लोग जानते भी होंगे, तो इसका अगर गेमिंग कीबोर्ड माउस लेना है तो आप ये मॉडल ले सकते हैं, जिसका प्राइस है 1659 रुपए में ये आपको मिल जाएगा। उसके बाद जो है कूलर मास्टर का ये बेस्ट कीबोर्ड है, जो 2500 रुपए में मिलेगा आपको। अगर आप इसे बाय करना चाहे तो आप इसे बाय कर सकते हैं। उसके बाद हम मॉनिटर पे आ जाते हैं, क्योंकि गेमिंग के लिए बिल्कुल अलग से मॉनिटर आपको बाय करना पड़ेगा। अगर आप एक नॉर्मल मॉनिटर यूज कर रहे हैं तो उसमें लैगिंग वगैरह की प्रॉब्लम्स आएगी, थोड़ा सा रुक रुक करके गेम चलती हुई आपको नजर आएगी, क्योंकि यहां पर G-Sync और FreeSync का थोड़ा सा कॉन्फ़िगरेशन का ध्यान रखना होता है गेमिंग मॉनिटर्स के लिए। अगर इसको प्रॉपर तरीके से समझना है तो गेमिंग मॉनिटर पर मैंने वीडियो बनाया हुआ है, आप ऑलरेडी वहां पर जाकर के देख सकते हैं, तो आपको प्रॉपर तरीके से समझ में आएगा कि गेमिंग मॉनिटर में ऐसा क्या होता है, हम आखिर गेमिंग मॉनिटर क्यों यूज करें। वहां पर पूरी डिटेल्स में हम लोगों ने बात किया हुआ है, तो यहां पर हम इस पर ज्यादा समय नहीं देंगे। आप यहां पर सिर्फ देख सकते हैं कि आपके बजट के हिसाब से और आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से कौन सा जो है आपको मॉनिटर सही रहेगा। तो 21.5 इंच के अंदर यह है 9219 रुपए का आज के रेट में इसका प्राइस है, ये आपको मिल जाएगा Asus ब्रांड के साथ में। और उसके बाद जो है यह है LG का 24 इंच का मॉनिटर, जो आपको मिल जाएगा 11,650 रुपए में, और ये बिल्कुल फुल HD है, HDMI वगैरह सब कुछ इसके साथ में है। तो बेहतर गेमिंग के लिए आपको गेमिंग मॉनिटर के साथ आपको जाना होगा। उसके बाद हम बात करते हैं LG का ही, ये बिल्कुल अल्ट्रा वाइड एंगल में ये मॉनिटर है, जो चौड़ाई में काफी ज्यादा होता है। एक्चुअली इसका जो रेजोल्यूशन है वो है 2560 × 1080, तो काफी बेहतर एक्चुअली ये बिल्कुल स्पेशली गेमिंग के लिए है, जो काफी बेहतर परफॉर्मेंस देता है। तो आप इसे बाय कर सकते हैं अगर स्पेशली गेमिंग के लिए लेना है तो। और इसका प्राइस जो है 20,995 रुपए आज के रेट में आ रहा है। और उसके बाद जो है एशर का ये मॉडल है, बिल्कुल फुल HD 1920 × 1080 में ये आपको मिल पाएगा, और इसका प्राइस जो है 15,200 रुपए है। और इसके अंदर मिलता है आपको AMD FreeSync टेक्नोलॉजी वाली टेक्नोलॉजी, जो आपको बेहतर परफॉर्मेंस देगी। और चूंकि 27 इंच में है तो प्राइस 27 इंच के अकॉर्डिंग कोई बहुत ज्यादा नहीं है। उसके बाद हम बात करते हैं एसर का 24 इंच में, ये बिल्कुल 3D गेमिंग मॉनिटर है, जो बिल्कुल एक्चुअल फील देगा आपको। कोई भी अगर हाई लेवल की गेम आप जो है प्ले करते हैं इस पर, तो बिल्कुल 3D टेक्नोलॉजी चुकी है, तो बहुत ही रियल लुक में बिल्कुल रियल गेमिंग्स का मजा अगर आपको लेना है तो आपको 3D मॉनिटर के साथ जाना चाहिए। तो ये आपको 24 इंच में पड़ जाएगा 17,480 रुपए। तो इस तरीके से दोस्तों हम पीसी बिल्ड कर पाएंगे। तो उस मॉनिटर्स में से जो भी आपको मॉनिटर आपके बजट के हिसाब से सही है, वो मॉनिटर इसके अंदर ऐड कर देंगे, तो कंप्लीट पीसी जो है आप इसको बिल्ड कर पाएंगे। तो अगर एक नॉर्मल मॉनिटर के साथ अगर हम देखें तो 50,000 के अंदर अंदर जो है आपको एक बेहतर गेमिंग पीसी जो है, बिल्कुल कंप्लीट पीसी आप जो है असेंबल कर पाएंगे। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि ये प्रॉपर समझ में आया होगा कि आप अगर एक बेहतर पीसी बिल्ड करना चाहते हैं तो 50,000 के अंदर की सही है। आप सारी की सारी गेम इसके अंदर बिल्कुल हाई सेटिंग पर खेल सकते हैं। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आया होगा। और दोस्तों वीडियो कैसा लगा प्लीज आप कमेंट में बताएं। अगर वीडियो अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और दोस्तों साथ ही साथ अगर आप एक बेस्ट यूट्यूबर बनना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि आप ऑनलाइन पैसा अर्न करें, बेहतर पैसा अर्न करें बिल्कुल घर बैठे बैठे, तो उसके लिए जो है आप स्मार्ट सोच वाले हमारे दूसरे चैनल पर जाकर के विजिट करें, उसे सब्सक्राइब करें, उसे फॉलो करें। वहां पर मैं एक से एक वीडियो लेकर के आने वाला हूं, जिसके अंदर हम लोग बात करेंगे। अभी फिलहाल जो है YouTube से रिलेटेड वीडियोस लगातार चल रही हैं कि YouTube चैनल कैसे बनाएंगे, कैसे उसको ग्रो करेंगे। साथ ही साथ बहुत सारी वीडियोस आने वाली हैं जो आप लोगों को बताएंगी कि ऑनलाइन पैसा अर्न करने के लिए बेस्ट प्लेटफॉर्म क्या क्या हो सकता है। तो दोस्तों इस वीडियो में अभी तक इतना ही, और अभी तक अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि एक से एक दमदार वीडियोस आने वाली है। तो दोस्तों इस वीडियो में अभी तक इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे कंटेंट के साथ। तब तक के लिए थैंक यू, हैव अ नाइस डे, बाय बाय।